तो नमस्कार दोस्तों, आज एक एलईडी आई है। इसमें साउंड प्रॉब्लम है। BUVU कंपनी है कोई, उसकी एलईडी है और इसमें साउंड प्रॉब्लम है। और मैंने कुछ काम पहले ही कर दिया ताकि वीडियो आपको लंबा ना हो, ज़्यादा देखने में टाइम ना लगे। तो आईसी इसकी पहले मैं निकाल चुका हूँ। आईसी ख़राब थी, जली हुई थी, तो आईसी मैंने पहले निकाल दी है। तो अब इसमें हमें एक ऑडियो बोर्ड लगाना है। तो उस ऑडियो बोर्ड को लगा के देखते हैं साउंड आता है या नहीं आता है। ये आईसी थी जो मैंने निकाल के पहले ही रख दी है, क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है तो फिर देखने में आपको भी परेशानी होती है। दोस्तों, ये जो साउंड सिस्टम आईसी वो मिल नहीं पाई, तो मैं एक ऑडियो बोर्ड मार्केट से कहीं भी मिल जाता है, आपको देखा जाने हुए 3110 मॉडल है इसका। तो ये मैं इसमें लगाऊँ, कनेक्शन करूँगा और साउंड सिस्टम देखूँगा आता है या नहीं आता है। सो दोस्तों, इसमें ये बोर्ड है 12 वोल्ट से 24 वोल्ट तक चल जाता है। 12 से भी चल जाएगा, 24 से चल जाएगा, 15, 16, 17, 18 जो भी आप देना चाहें चलेगा। तो मैं दोस्तों यहाँ से मैंने इसमें 16 वोल्ट ले लिए थे। तो 16 वोल्ट मैं यहाँ से इस पॉइंट से उठाऊँगा और इसके पॉजिटिव ऑडियो बोर्ड के पॉजिटिव इस पर दे दिया जाएगा कनेक्शन। तो दोस्तों, मैंने ये ऑडियो बोर्ड लगा के कंप्लीट कर रहा हूँ और ये नेगेटिव दे दिया है, वो पॉजिटिव दे दिया है। स्पीकर के तार काट के, स्पीकर के तार कट करके, जैक काट के, सॉकेट काट के उसको कनेक्शन कर दिए हैं। अब हमें ऑडियो देनी है। तो दोस्तों, ऑडियो वैसे तो आप डायरेक्ट ऑडियो वीडियो पिन से भी दे सकते हैं, अगर कस्टमर केवल AV से चलाए तो। अंदर किसी से भी चलाए, वाईफाई चलाए, यूट्यूब चलाए, पेन ड्राइव चलाए, तो उसके लिए मैंने आपको बता दूँ TV ओके हो चुका है। उसका मैंने ऑडियो दिया है बॉक्स वाली पिन से, जिससे आप ईयरफोन या होम थिएटर यूज करते हैं, उस पिन पे उससे मैंने इसको कनेक्शन दिए हैं। तो ये यूट्यूब चलाइए, चाहे आप USB चलाइए, ये सारे इस पर काम करेगा। तो वीडियो दोस्तों अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना। इसमें मैंने ये कनेक्शन कर दिया है, साउंड आ गया है। तो इसमें आप एक बात बता दूँ आपको, ये मैंने 16 वोल्ट वहाँ से वीडियो साउंड के साथ डाइवर्ट हो रही है, इसलिए मैंने 12 वोल्ट उस डायोड जो ये लगा हुआ है उससे डायरेक्ट डायोड से दिया है। यहाँ से जब मैंने वोल्टेज दिया 16 वोल्ट, तो वो सही काम नहीं करता। ये ऑडियो सॉकेट है, ये बॉक्स वाली, इस पर मैंने ऑडियो के दोनों लेफ्ट राइट इस पर कनेक्शन दे दिए हैं। सो सेट ओके हो चुका है। और ये मैंने एक बोतल का ढक्कन लगा के इसे चिपका के इसी पे कर दूँगा, ताकि नीचे कोई शॉर्टिंग वगैरह ना हो। नीचे लगाने से शॉर्ट वगैरह हो जाएगा, तो ये ऊपर